अपने सबसे अच्छे दोस्त के लिए सबसे अच्छा गिफ्ट बनाएं। मैं कुछ ऐसा बनाना चाहती हूँ जिससे वो हमेशा हमारी फ्रेंडशिप को चेरिश कर सके। मुझे लगता है अच्छे दोस्त ना बिल्कुल आपके फेवरेट टॉय के जैसे होते हैं। वो हमेशा हमारे साथ रहते हैं जब भी आपको उनकी जरूरत होती। वो हमारी खुशी में खुश और दुख में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पिलर बन जाते हैं। जहाँ एक तरफ वो हमें बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, वहीं दूसरी तरफ हक से डांट भी लगाते हैं। और सच बताऊं तो यही नोकझोंक तो दोस्ती को और स्ट्रॉन्ग बनाती है। जैसे एक सुंदर सी पेंटिंग के लिए अलग अलग कलर्स चाहिए होते हैं, वैसे ही लाइफ में रंग भरने के लिए अच्छे दोस्त चाहिए होते हैं। सर्दी के मौसम में गर्मा गर्म रजाई की तरह और गर्मी के मौसम में ठंडे बर्फ के गोले की तरह एक अच्छा दोस्त हमेशा खुशी देता है।